हाय एवरीवन, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे। तो आज मैं आपको बता रही हूँ कि तमुल के आटे के यर्ज कैसे बना सकते हैं। वैसे कश्मीरी में यर्ज कहते हैं इनको। तो ये देखिए, आपने ढूंढ ले लिए फुटरा के, मतलब अखरोट को मतलब तोड़ देना है छोटे छोटे पीस में, और बादाम को मिक्स करके फिर आटे में डाल देना है। थोड़ा स्वाद अनुसार नमक डालना है आटे में, और इसको जो है गूंदना शुरू कर देना है। ठीक है, तो ज़्यादा नरम नहीं करना है, मतलब थोड़ा रहना चाहिए सख्त सख्त, ताकि आप इस तरह से कटोरियों की तरह इसको बना सकें हाथ से। तो ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी होते हैं। इसके अंदर जीरा भी डालना ना भूलें, जो कि बहुत ही ज़्यादा टेस्ट आता है। तो आई होप वीडियो अच्छी लगी, लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।